वाह, ये देखो हमारी जीप। चलो इसे चलाते हैं। चलो चलो। ओ ये देखो इसके टायर कितने बड़े हैं। वाह, ये देखो हमारी जेसीबी। वाह, ये देखो येलो कलर की जेसीबी। ये देखो इसे थोड़ा थोड़ा ऊपर करते हैं। ये देखो। वाह, ये इससे मिट्टी लाता है। ये इससे मिट्टी निकालता है बाहर। वाह, ये है हमारी जेसीबी। और इसे देखो। चलो इसे थोड़ा ऊपर करते हैं और ऊपर करते हैं। चलो चलो चलो। वाह, ये देखो हमारी जेसीबी ऊपर रख देते हैं। चलो। और ये क्या है हमारे नीचे? ये देखो ये है क्या है? जीप। वाह, चलो इसे भी ऊपर रखते हैं। ये देखो हमारा डब्बा। इस डब्बे में देखते हैं क्या क्या है। चलो चलो जल्दी खोलो। और अब देखते हैं हमारे डब्बे में ये क्या है। ये देखो हल्क। वाह, ये देखो हल्क का हैंड। वाह, ये बहुत गुस्से में होता है। देखो इसके दोनों हाथ चलते हैं। और ये देखो इसकी गर्दन भी घूमती है। ये देखो इसका सर। वाह, ये बहुत तगड़ा है। ये देखो इसकी बॉडी। चलो इसे हम यहाँ पर बिठा देते हैं। चलो चलो हल्क जल्दी से बैठ जाओ। और देखो ये देखो दूसरा हल्क। ये देखो इसके भी हैंड चलते हैं। ये देखो इसके हाथ और इसकी गर्दन। ये देखो। वाह, ये भी हिल रहा है देखो। ओ चलो इसकी भी बॉडी है। ये भी सेम है। चलो इसे भी वहीं पर रख देते हैं उसी के पास में। ये देखो। अब निकालते हैं कैप्टन अमेरिका। वाह, ये देखो हमारा कैप्टन अमेरिका। और अब हम कैप्टन अमेरिका की देखो गर्दन भी घुमा दी हमने कैप्टन अमेरिका की। ये देखो। ये हमारा टॉय कैप्टन अमेरिका। वाह, ब्लू कलर का। चलो इसे भी ऊपर लेते हैं। चलो चलो। ये देखो इसका दूसरा हैंड। ये देखो इसके भी हाथ चलते हैं। वाह, चलो इसे भी ऊपर रखते हैं यहीं पर हल के पास में। वाह, ये देखो हमारे तीनों। ओ ये क्या है? ये देखो। ये स्पाइडरमैन। ये देखो इसका हैंड। ये इसी से ही तो। ये देखो इसका दूसरा हैंड। वाह, चलो इसे भी हम हल के पास में रखते हैं। ये देखो इसकी गर्दन भी घूम जाती है पीछे। वाह, ये देखो हमारा टॉय स्पाइडरमैन। चलो चलो कैप्टन अमेरिका के पास बैठो जल्दी जल्दी। ये देखो ये क्या है? ये है आयरन मैन। और इसके भी हाथ चलते हैं देखो। और इसकी गर्दन। चलो इसे घुमाते हैं। अब ये देखो इसकी भी गर्दन घूम जाती है पीछे। वाह, ये देखो ये आगे आगे। चलो इसे भी उन्हीं के पास में रखते हैं। चलो चलो हमारे हल के पास में बैठ जाओ। ये देखो हमारा कैप्टन अमेरिका। वाह, हमारा हल्क। चलो सीधे हो जाओ। ये है स्पाइडरमैन। और देखते हैं हमारे डब्बे में क्या है। निकलो निकलो बहुत। ओ ये तो शेर है। येलो कलर का लोयन। वाह, चलो इसे भी ऊपर लाते हैं। और यहीं पर रख दो हमारे सुपर हीरोज़ के पास में। और देखते हैं और क्या है हमारे पास। ओ ये देखो ये कितना गुस्से में है। इस जानवर का नाम बताओ जल्दी जल्दी बताओ। इसका नाम क्या है? ओ चलो इसे भी ऊपर रख देते हैं। बस। और देखते हैं हमारे डब्बे में। ओ ये क्या है? हाथी। वाह, चलो अब हम हाथी को भी ऊपर लेते हैं। ये देखो हाथी के कान, हाथी की पूंछ। वाह, ये देखो हमारा हाथी, हाथी का सूंड। चलो इसे भी ऊपर रखते हैं। चलो चलो। वाह, बस यहीं पर रुक जाओ। और देखते हैं हमारे डब्बे में क्या है। ये क्या है? ये देखो ये है जिराफ। और इसकी गर्दन देखो कितनी लंबी है। इसकी पूंछ, इसकी टांगे। ये देखो वाइट कलर का है। चलो चलो इसे भी ऊपर रख देते हैं और सीधा रखते हैं। ये देखो हमारे डब्बे में और क्या है। ओ जेब्रा, ये वाइट कलर का जेब्रा। ये देखो इसकी टांगे देखो। और इसके कान देखो। ये देखो इसका फेस। चलो चलो इसे भी वहीं पर रखते हैं। चलो अब हम जेब्रा को ऊपर रखते हैं। इसकी पूंछ नहीं छूट रही है। चलो इसे रख दो आराम से। यहीं पर रख दो बस। और क्या है? और देखते हैं हमारे डब्बे में। ओ ये क्या है? काव। वाह, चलो अब हम काव को भी रखते हैं। चलो चलो। ये देखो। चलो अब हम कार को भी ऊपर लाते हैं। वाह, हमने काव को भी रख दिया। और क्या है हमारे डब्बे में? देखो जल्दी जल्दी खोलो जल्दी जल्दी। वाह, ये देखो एक सींग वाला गैंडा है। नाइस। चलो इसे भी अब ऊपर लेते हैं। ये देखो इसकी नेक। ओ इसका गर्दन। और इसका सींग। वाह, चलो चलो जल्दी से ऊपर आओ। सभी के पास में बैठो। चलो चलो खड़े हो जाओ बस यहीं पर। और क्या हमारे डब्बे में? ये देखो चीता, टाइगर। वाह, ये बहुत गुस्से में होता है। ये देखो इसकी पूंछ कितनी लंबी है। चलो इसे भी यहीं पर खड़ा करते हैं सभी के पास में। शेर के पीछे खड़े हो जाओ। और क्या है? ये देखो ऊंट। वाह, हमारा येलो कलर का ऊंट। चलो अब हम ऊंट को भी वहीं पर रखते हैं। ऊंट के देखो। ये देखो कान ऊंट के। ये देखो मुंह। ये देखो ऊंट की टांगें। चलो चलो इसे भी ऊपर रख दो यहीं पर सभी के पास में। फिर हम सब से खेलते हैं।
चलो ये देखो हिरन, वाह। हिरन तुम शेर के पास में मत जाना, तुम्हें शेर खा जाएगा वरना। ये देखो हिरन की टांगे, वाह। हिरन के सींग, चलो चलो शेर के पीछे रख दो वरना इसे शेर देख लेगा और खा जाएगा। और क्या है, ये देखो भेड़िया, वाह। येलो कलर का भेड़िया, ये तो हमारी हिरन को खाना जाए कहीं। ये देखो इसके कान देखो, इसका मुंह, इसकी टांगे, वाह। ओ भेड़िए की पूंछ भी है। चलो चलो, ओ इसे हिरन के पास में रख दो, हमारी हिरन को कुछ मत कहना भेड़िए। ये देखो ये क्या है, ओ दूसरा टाइगर, वाह। चलो इसे भी ऊपर लाते हैं, वाह। हमारा टाइगर, चलो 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 ऊपर आओ, जल्दी जल्दी ऊपर आओ। बस यहीं पर रुक जाओ सभी के पास में। नाइस, कितने सारे टॉयज हो चुके हैं हमारे पास। और ये क्या है, ट्रैक्टर ट्रॉली, वाह। इसमें ताऊ बैठे हुए हैं, देखो हमारी ट्रैक्टर ट्रॉली। ये देखो ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली बंधी हुई है। चलो चलो इसे ऊपर रखते हैं, बस यहीं पर रुक जाओ। और देखते हैं और हमारे डब्बे में क्या क्या निकलता है। हमारे डब्बे में बहुत सारा सामान है। ओ ये क्या है, ये देखो ये ट्रक है, ये देखो ब्लू और रेड कलर का ट्रक, वाह नाइस। इसमें कोई नहीं बैठा है। चलो इसे भी अब हम ट्रैक्टर ट्रॉली के पास में रखते हैं, चलो चलो, वाह नाइस। ये देखो कितने सारे टॉयज हो चुके हैं गाइस। जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब। ये देखो हमारा ट्रक चल चुका है, वाह। और पीछे ये देखो इसे ऊपर रखते हैं। और हमारे पास नीचे देखते हैं, हमारा नीचे क्या है। ये देखो कैप्टन अमेरिका को हम ट्रॉली में रख देते हैं और अब हम ट्रैक्टर को चलाएंगे। वाह, पीछे करो पीछे करो पीछे करो और पीछे करो। फिर से देखते हैं, ये देखो और क्या है, जेसीबी, वाह। जेसीबी को भी चलाते हैं। चलो पहले इस पर हम किसको रखते हैं, ये देखो हमारा स्पाइडरमैन। चलो स्पाइडरमैन जेसीबी पर आओ और जेसीबी को चलाओ। वाह, हमारी जेसीबी चल चुकी है और अब हम जेसीबी को पीछे करते हैं। अब हम इसको ट्रैक्टर ट्रॉली के पास में खड़ी करते हैं। चलो चलो जेसीबी पीछे आओ, स्पाइडरमैन जेसीबी को पीछे लेकर आओ। और देखते हैं, ये देखो हमारी जीप। चलो जीप को नीचे लाते हैं, चलो चलो चलो, वाह। अब हम जीप को किस में बिठाते हैं, ये देखो जीप में बिठाते हैं हम अपने हल्क। ये देखो हमारा हल्क अब जीप में बैठ जाएगा और हल्क ही जीप को चलाएगा। दूसरे हल्क को देखते हैं, ये देखो दूसरा हल्क, इसे भी ऊपर रखते हैं। चलो चलो चलो, ये देखो अब जीप चलेगी। वाह, हमारी जीप भी चल चुकी है और हमारा बचा है ट्रक। ये देखो हमारा ट्रक। चलो ट्रक जल्दी जल्दी नीचे आओ। और अब हम अपने ट्रक में बिठाते हैं किसे, ये देखो आयरन मैन। आयरन मैन को ट्रक में बिठाते हैं। चलो चलो आयरन मैन ट्रक में बैठ जाओ और ट्रक को लेकर चलो। वाह, अब हम ट्रक को जीप के आगे खड़ा कर देते हैं। वाह, चैनल को सब्सक्राइब करो, जल्दी जल्दी सब्सक्राइब, जल्दी से सब्सक्राइब करो। नेक्स्ट वीडियो तभी मिलेगी। ये देखो सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो, जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक। जल्दी से हम अपने एनिमल्स को ऊपर रख देते हैं। चलो एनिमल्स ऊपर आ जाओ, सारे जानवरों को ऊपर रखते हैं धीरे धीरे। और देखते हैं, ये देखो जेब्रा और गैंडा साथ में। चलो यहीं पर खड़े हो जाओ, सभी को, सारे टॉयज को धीरे धीरे ऊपर लेकर आओ। ये देखो हमारा जिराफ और लोयन। चलो अब हम इन्हें उठाते हैं और ऊपर रखते हैं। चलो ऊपर आ जाओ, जल्दी सभी ऊपर आ जाओ। ओ ये क्या है, देखो ऊंट, चीता। चलो ऊपर आ जाओ, तुम भी ऊपर आओ, यहीं पर खड़े हो जल्दी से। ओ चैनल को सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब, जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करो वरना आगे की वीडियो कैसे मिलेगी फिर। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करो। वाह, ये देखो कितने सारे टॉयज, वाह नाइस।